अब से मतलब है देख लिया बहुत जीवन, चख लिए सब स्वाद, सब बेस्वाद है यहां। जहां मिठास का आभास था वहां नीम की कड़वाहट पाई। जहां धन सोचा था वहां कौड़ियां भी न थी। जहां हीरों की चमक देखी थी वहां कंकड़ पत्थर पाए। इसलिए अब तुम्हारे द्वार आया हूं, अब तेरी शरण आयो राम। आदमी ने जो दुनिया बनाई है उसका धोखा देख लिया, पहचान लिया। वहां सपने ही सपने, सत्य नहीं। मृग मरीचिकाएं, झूठे आभास है। असली आदमी कहीं खो गया है। असली आदमी का कोई पता ही नहीं चलता। बुद्ध ने कहा है कि मैं जिसे पीछे छोड़ आया हूं वो राजमहल नहीं, सिर्फ लपटें लगी, आग जल रही चिता है। एक जलते मकान के समान हुआ आदमी। मलुक दास ने जिंदगी को सब तरफ से टटोला, खोजा, पहचाना, अनुभव किया, पाया कि बिल्कुल थोथी है। समय भर गमाना हो तो बात और, लेकिन लोग बड़े अजीब, ताश खेलते हैं, शतरंज के मोहरे चलाते, असली हाथी घोड़े नहीं है पास, तो लकड़ी के हाथी घोड़े, या जरा पैसे पास में हुए तो हाथी दांत के हाथी घोड़े। और उनसे पूछो कि क्या कर रहे हो, ये चालें, ये जीतें, ये हारें, ये मातें, तो कहते हैं समय काट रहे। पागल हो, समय तुम्हें काट रहा है या तुम समय काट रहे हो? होश ठिकाने हैं? समय की तलवार तुम्हें रोज काटे जा रही, तुम्हारी गर्दन रोज कटती जा रही, तुम रोज मर रहे हो। और समय क्या इतना ज्यादा है तुम्हारे पास कि उसे काटो? थोड़ा सा तो समय है, और इसी थोड़े समय में पहचान लेना है कि सत्य क्या है। इसी थोड़े समय में आत्म परिचय करना है, आत्मबोध करना है, आत्म साक्षात्कार करना है। लेकिन बस लोग हैं कि बेहोशी में भागे चले जा रहे। भीड़ है, भीड़ के साथ भागे चले जा रहे हैं, जरा भी होश नहीं। डब्बू जी घर पहुंचे, जोर से चिल्ला के बोले, हाय हाय मेरी जेब कट गई। उनकी पत्नी ने जोर से आंखें गड़ा के डब्बू जी को देखा और कहा कि पर जेब कतरे ने तुम्हारी जेब में हाथ डाला, तब तुम्हें पता नहीं चला? बोलो, बोलते क्यों नहीं? डब्बू जी की आंखें नीचे झुक गई। कहा, पता क्यों नहीं चला? पर मैंने सोचा कि वह मेरा ही हाथ है। होश कहां? बेहोशी चल रही। तुम होश में जी रहे हो, होश में तुम समय काटोगे। इतना समय तुम्हारे पास है, और समय जैसा बहुमूल्य और क्या है? गया एक बार हाथ से तो फिर लौटेगा नहीं। फिर लाख उपाय करोगे तो एक क्षण भी वापस नहीं आ सकता। इसे तुम ताश के पत्तों में और शतरंज के खेलों में और फिल्मों में बैठे हुए काट रहे हो। जिस समय में परमात्मा मिल सकता है उसको काट रहे हो। जिस समय में मिल सकती हैं हीरों की खदानें, उनको खिलौनों में काट रहे हो। यह सब देख लिया मलुकदास। आंखें तेज रही होंगी। बचपन से ही कूड़ा कचरा साफ करते थे रास्तों का। कूड़े कचरे की पहचान रही होगी।
जल्दी ही समझ में आ गया होगा कि इस जिंदगी में कूड़े कचरे के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं। जब मौत आके सब छीन लेती है तो जो भी है कूड़ा कचरा है। धन की परिभाषा समझ लो, धन वही है जो मौत ना छीन सके। जो मौत छीन ले वह धन नहीं, धन का धोखा है। लेकिन धन के धोखे में लोग जी रहे हैं। ऐसे लोग हैं जिनके पास बहुत है, फिर भी मांग उनकी समाप्त नहीं होती। उन जैसा दरिद्र और कौन होगा। और ऐसे भी लोग इस जमीन पर रहे जिनके पास ना कुछ और फिर भी परम तृप्ति। जितना है वो भी जरूरत से ज्यादा मालूम होता है। वे असली धनी, वे सम्राट हैं।